खर्राटे लेने को अक्सर सभी थकान और बंद नाक से जोड़कर देखते हैं, लेकिन खर्राटे लेना एक जानलेवा और गंभीर शारीरिक समस्या का कारण हो सकता है। इस गंभीर समस्या के कारण कुछ समय पहले ही संगीतकार बप्पी लहिरी का निधन हुआ है। खर्राटे के कारण होने वाली गंभीर समस्या क्या है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। खर्राटे लेना आज के समय में काफी आम समस्या बनी हुई है। कई लोग सोते समय खर्राटे लेते हैं और उसे रोकने के लिए उपाय भी करते हैं। मार्केट में कुछ ऐसी एक्सेसरीज भी मौजूद हैं जिन्हें नाक में लगाकर सोने से खर्राटे नहीं आते। वहीं कुछ लोगों को खर्राटों से कोई अंतर नहीं पड़ता और वे लोग इसे सामान्य मानकर रह जाते हैं, लेकिन खर्राटे एक गंभीर स्वास्थ्य समस्या का संकेत हो सकता है। अगर आपको भी खर्राटे आते हैं तो ध्यान दें कि आपको सामान्य खर्राटे आ रहे हैं या फिर आप ही आगे बताई हुई गंभीर स्वास्थ्य बीमारी से पीड़ित हैं। अगर ऐसा है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। खर्राटे लेने का कारण ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया (OSA) भी हो सकता है, जो ऐसा स्लीप या ब्रीदिंग डिसऑर्डर है जिससे कुछ समय पहले ही सिंगर बप्पी लहिरी का निधन हुआ। एक्सपर्ट के मुताबिक अगर किसी को खर्राटे आते हैं तो उसकी और उसके नींद के पैटर्न की निगरानी करनी चाहिए ताकि वास्तविक स्थिति का पता चल सके। UAE में थुम्बे यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल की ENT विशेषज्ञ डॉक्टर मीनू चेरियन ने दुबई के एक न्यूज़पेपर जर्नलिस्ट से बात करते हुए बताया, OSA अधिक वजन वाले लोगों में पाया जाने वाला एक सामान्य डिसऑर्डर है जो नींद के दौरान ऊपरी श्वसन मार्ग में सांस रुकने के कारण होता है। इसमें कुछ समय के लिए सांस रुक सकती है। इससे प्रभावित व्यक्ति को खर्राटे आ सकते हैं। घुटन या हौंफने की शिकायत हो सकती है। नींद में बाधा उत्पन्न हो सकती है। दिन में चिड़चिड़ापन हो सकता है। काम या स्कूल में फोकस करने में समस्या हो सकती है। इसके साथ ही दिन में नींद आने के कारण थकान और कमजोरी भी महसूस हो सकती है। रोजाना खर्राटे लेने और अच्छी नींद न लेने से ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है। लंबे समय तक सांस के रुके रहने से हाई ब्लड प्रेशर, हृदय संबंधी बीमारी, कार्डियक अरेस्ट और अन्य हार्ट संबंधित गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। मेमोरी लॉस, सुबह सिर दर्द, डिप्रेशन भी कुछ ऐसी स्थितियां हैं जो OSA के कारण होती हैं। डॉक्टर हार्दिक पटेल, विशेषज्ञ पल्मोनोलॉजिस्ट, NMC रॉयल हॉस्पिटल DIP, दुबई ने कहा, एपनिया शब्द ग्रीक शब्द एपनोस से आया है, जिसका अर्थ सांस न लेना और सोते समय सांस लेने वाले मार्ग का अवरुद्ध होना है। इसकी शिकायत होने पर तेजी के साथ खर्राटे आते हैं, जो कि सांस लेने वाले रास्ते के सिकुड़ने के कारण आते हैं। लोग OSA को सामान्य खर्राटे की समस्या मान लेते हैं, जिससे इस डिसऑर्डर के बारे में पता नहीं चलता और इलाज में देरी होती है। इसलिए अगर आपको भी खर्राटे आते हैं तो तुरंत डॉक्टर से मिलें। चलिए अब जानते हैं खर्राटे लेने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। साइनस, अधिक वजन, थकान, धूम्रपान, डिप्रेशन, गर्भावस्था, दारू पीना, सर्दी या एलर्जी, पीठ के बल, सोना, मुंह और गले की संरचना को प्रभावित करने वाली आनुवंशिक विशेषताएं। इस समस्या के लिए आप डायरेक्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें, वह आपके खर्राटे लेने के पैटर्न को समझ के सही एडवाइजरी देंगे। हम आशा करते हैं आपको ये तरीके अच्छे लगे हो और आपके लिए फायदेमंद साबित हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।